क्या आप खाने के लिए कुछ बना रही हैं? हाँ जी, मैं वो ना खाने के लिए कुछ चीज़ बना रही हूँ, तो आप भी आ जाएँ कि मैं कैसे बनाती हूँ। तो और देखते हैं मैं किस तरह बना रही हूँ। ये जो आप लेकर आई हैं, आप ये कैसे बनाती हैं? मुझे तो ये बनाना नहीं आता।